भी क्वालिटी फर्स्ट प्रोक्योरमेंट मॉडल क्यों नहीं अपनाया गया? फिर भी उन पर कार्रवाई नहीं हुई। नकली दवाई बनाओ, लोगों को मारो और हमें चंदा दो। भाजपा का ये कार्य करने का तरीका है। भारतीय जनता पार्टी की फार्मा फंडिंग के कारण नियामक संस्थाओं को अपना कार्य नहीं करने दिया जा रहा है। जो नियामक संस्थाएं हैं, जिनके बारे में स्वास्थ्य केंद्र मंत्री और मुख्यमंत्री, राज्यों के मुख्यमंत्री, वो बैठक ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं? ले रहे हैं तो कब बैठक हुई, उसमें क्या निर्णय हुआ, बताएं। WHO के अनुमान के अनुसार 10 से 25% दवाएं स्पूरियस, फेक या नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी होने से सरकारी कोष को सालाना 52,000 करोड़ रुपए का नुकसान क्या नहीं हो रहा है? एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस से 49,000 अतिरिक्त मौतें हो रही हैं। फिर भी निरीक्षकों की संख्या WHO मानक से 70% कम क्यों है? सरकार एक दशक से भी पर्याप्त निरीक्षक की भर्ती क्यों नहीं कर रही है? मध्य प्रदेश में एक भी टेस्टिंग लैब नहीं है। सब टेस्टिंग प्राइवेट लैब में हो रहा है। ये क्या कारण है? क्या उसमें आवश्यकता नहीं थी? अब हमारा मुख्य सचिव से ही सवाल है। राज्य मुख्य सचिव राज्य स्थायी समिति के स्वास्थ्य समिति की गवर्निंग बॉडी के अध्यक्ष हैं। उन्होंने एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट टेस्टिंग मेथड ऑफ एनालिसिस और गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस चेक करने का क्यों अंदर नजरअंदाज किया? क्या उनकी जवाबदारी तय नहीं होती है? कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल 2023 ने मध्य प्रदेश पब्लिक हेल्थ सर्विसेज कॉरपोरेशन पर देरी और अतिरिक्त खर्चे का आरोप लगाया था। फिर भी मुख्य सचिव जी ने इस पर कोई कार्रवाई की कि नहीं की? ये सवाल तथ्यों पर आधारित है। तमिलनाडु ड्रग्स कंट्रोल डिपार्टमेंट की रिपोर्ट 3 अक्टूबर, केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण कंट्रोल सर्कुलर 4 अक्टूबर, ऑटोप्सी रिपोर्ट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नागपुर और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक ऑडिट से साबित होता है कि किस तरह जहरीली सिरप का व्यवसाय कमीशन खोरी के कारण चलता रहा। अब अमूमन तौर पर ये निर्देश हैं हर ड्रग इंस्पेक्टर को फार्मास्यूटिकल कंपनी के बनाई हुई दवा के हर बैच के एक टेस्ट सैंपल कराना चाहिए। क्या टेस्ट सैंपलिंग हो रही है? अगर हुई है तो कब कब हुई है, कितनी हुई है, कितनी प्रतिशत हुई, उसकी जानकारी होना चाहिए। केंद्र ने रिकॉल 4 अक्टूबर को जारी किया, लेकिन प्राइवेट चैनलों से बिक्री जारी रही क्योंकि राज्य स्वास्थ्य सोसाइटी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए निजी क्षेत्र की निगरानी नहीं की। नेशनल हेल्थ मिशन के तहत केंद्र 60% फंडिंग देता है। फिर सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन सैंपलिंग क्यों नहीं कराई? पोस्ट खाली पड़ी हुई है। जो हैं उनका आप जान रहे हो, महीना बना हुआ है, महीना वसूली चला हुआ है। जन विश्वास अधिनियम आपकी सरकार का है, जो नकली दवाएं बनाने और बेचने वाले की सजा को कमजोर करता है। मध्य प्रदेश फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन ने 6 अक्टूबर को 3 अधिकारियों को सस्पेंड किया, लेकिन मुख्य सचिव ने तीनों नौकरशाहों पर अभी तक कार्रवाई आगे की क्यों नहीं की? क्या इन पर कोई कानूनन जुर्म नहीं बनता? जिन भारतीय जनता पार्टी ने फार्मास्यूटिकल कंपनी से भारतीय जनता पार्टी ने 945 करोड़ रुपए चंदा लिया है, उसमें से 35 फर्म ऐसी थी जिनकी दवाओं की गुणवत्ता निर्धारित मापदंडों पर खरी नहीं पाई गई। ऐसी कंपनियों ने चंदा दो धंधा लो का क्रूर खेल किया। उनको सबको उन्होंने रेगुलेट कर दिया।
जन विश्वास अधिनियम के बाद नॉट ऑफ स्टैंडर्ड क्वालिटी अलर्ट 94 तक पहुंच गए। मतलब जो सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ जो पहले केवल 30-35 मिलते थे, फर्म मिलते थे, अब वो 94 हो गए हैं। यानी कि खूब सब स्टैंडर्ड दवाइयाँ बनाओ, कोई तुम्हें नहीं पूछेगा, तुम्हें कोई जेल नहीं भेजेगा। 5 लाख तुम जुर्माना कर देना, जमा कर देना, हम और भाजपा के और इलेक्ट्रल बॉन्ड में 2-4 करोड़ 5 करोड़ डाल देना, काम चल जाएगा। इस पूरे प्रकरण पर मैंने मांग किया है माननीय प्रधानमंत्री जी से कि वे इसकी स्पेशल इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाए अंडर द स्क्रूटिनी ऑफ ए सुप्रीम कोर्ट सिटिंग जज के माध्यम से इसकी जांच होना चाहिए। अभी कुछ दिन पहले ही, अभी आज के ही अखबार में ये खबर आई है कि लगभग देश में 112 दवाइयों के सैंपल फेल हुए हैं। आज बाकी किसी नेशनल पेपर्स में नहीं आई है, लेकिन मैंने उसको देखी है, नया इंडिया में आई है। और मैं रोज़ देखता हूँ जो चैनल, उसके अंतर्गत ये आई थी, तो मैंने उसको निकाल लिया था। कहने का मतलब ये है कि जो सीरियसनेस होना चाहिए केंद्र सरकार के स्वास्थ्य विभाग में और जो सीरियसनेस होना चाहिए राज्य सरकार में, वो नज़र अभी भी नहीं हो रही है। अब एक और उदाहरण है कार्बाइड गन। अब कार्बाइड गन का ICMR, इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ने सन 23 में खरगोन में ऐसी घटना हो गई थी। उसके बाद भी मध्य प्रदेश सरकार ने उसको संज्ञान में नहीं लिया। ICMR के क्लियर कट डायरेक्शंस के बाद भी कार्बाइड गन पर क्यों रोक नहीं लगाई गई, जिसकी वजह से सैकड़ों हमारे बच्चों की आंखें चली रही। ये बात असल में इसलिए मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि किस तरह से ये भारत के और मध्य प्रदेश की सरकार, डबल इंजन सरकारें काम कर रही हैं। इनको किसी की चिंता नहीं है, चाहे मरे चाहे डूबे, इनको आप चंदा देते रहिए, आपका सारा जुर्म माफ है। तुम अगर कानून में भी परिवर्तन चाहते हो तो लाओ, इलेक्टोरल बॉन्ड में पैसा दो और तुम्हें किसी को जेल भी नहीं होगी और 2-5 लाख रुपए तुम्हारा जुर्माना होगी, हम छोड़ देंगे। ये मैं तथ्यों के आधार पर, रिसर्च के आधार पर मैं कह रहा हूँ। और मैं भाई हमारे पुत्र समान राजेंद्र दुबे को मैं धन्यवाद दूंगा, जिन्होंने रिसर्च कर मुझे इस तथ्य दिए जो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। प्रधानमंत्री जी को मैंने जो आज पत्र लिखा है, मैंने अपने सोशल मीडिया पर और मेरी वेबसाइट पर डाल दिया है, आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। धन्यवाद। देखिए वो जो अमानक दवाइयाँ थी, वो दिग्विजय सिंह के ही दल के गठबंधन यानी कि इंडी गठबंधन की सरकारों के क्षेत्रों में बनी थी। और मध्य प्रदेश की SIT, मध्य प्रदेश के पुलिस ने उस हत्यारे ड्रग निर्माता को दबोचा। उस पर दिग्विजय सिंह मौन है। सरकार सख्त और संवेदनशीलता से इन सभी प्रकरणों में कार्रवाई कर चुकी है। दिग्विजय सिंह सिर्फ अपने आप को प्रासंगिक बनाए रखने के लिए अपने पुत्र को स्थापित करने के प्रयासों में लगातार सुर्खियां बटोरने का प्रयास करते हैं, पर बहुत देर हो चुकी है। सरकार वैसे ही इन सब विषयों पर बहुत गंभीरता से कार्रवाई कर रही है। और दिग्विजय सिंह तो वो समय याद करें जब मुल्तई में किसान जब अपनी मांगे रखते थे तो गोलियों से भून देते थे, उनको बंटाधार कहा जाता था। तो कम से कम वो ज्ञान ना दें। भारतीय जनता पार्टी की मध्य प्रदेश की डॉक्टर मोहन सरकार पूरी संवेदनशीलता और पूरी शक्ति के साथ मध्य प्रदेश के हितों के लिए प्रतिबद्ध है। दूसरी ओर बात करें तो वर्चुअल मीटिंग